गुड मॉर्निंग एवरीवन। लास्ट क्लास में हम लोग पढ़ रहे थे कि वर्क इनपुट फॉर एयर कंप्रेशन, है ना। यानी कि हम डिफरेंट डिफरेंट प्रोसेस के लिए, जैसे कि हम आइडियाबैटिक प्रोसेस, पॉलीट्रॉपिक प्रोसेस और आइसोथर्मल प्रोसेस, तीनों प्रोसेस के लिए हम लोग वर्क इनपुट जो है कंप्रेशन के लिए जो वर्क इनपुट चाहिए, ये तीनों प्रोसेस से उसको हम लोग बाय फॉर्मूला डिराइव किए थे, है ना। उसमें अलग अलग प्रोसेस के लिए, जैसे कि आडियाबैटिक प्रोसेस के लिए जो वर्क इनपुट की वैल्यू आया था वो गामा बाय गामा माइनस वन P1 V1 इंटू P2/P1 के पावर गामा माइनस वन बाय गामा माइनस वन, है ना। इसी तरह से हम लोग पॉलीट्रॉपिक के लिए भी निकाले थे और आइसोथर्मल प्रोसेस के लिए भी निकाले थे। तो अब है कि यहाँ हमारा तीन प्रोसेस है और तीनों प्रोसेस में से कौन सा प्रोसेस ऐसा है जो वर्क इनपुट किसमें ज़्यादा होगा और किसमें कम होगा। यानी कि हम लोग इन तीनों का अब हम कंपैरिजन करते हैं कि जो कंप्रेशन प्रोसेस के लिए जो वर्क इनपुट है वो किस प्रोसेस में ज़्यादा होगा और किस प्रोसेस में मिनिमम होगा, है ना। तो इस आज का हमारा टॉपिक्स है पाथ ऑफ ऑल थ्री प्रोसेस आर, यानी कि हम तीनों को एज ए डायग्राम पर हम यहाँ पर दिखाते हैं। तो जैसे कि यहाँ डायग्राम खींच ड्रॉ करने के लिए ये पीवी डायग्राम है। तो हम क्या करते हैं कि इसको पहले हम ड्राइव करते हैं। तो जैसे कि जनरल इक्वेशन जो हमारा आइडियाबैटिक हो या पॉलीट्रॉपिक हो, या हम मान लेते हैं कोई भी इंडेक्स है, तो जैसे पीवी के पावर गामा बराबर कांस्टेंट, है ना। इसको हम क्या करते हैं, पार्शियल डेरिवेटिव कर देते हैं। तो पार्शियल डेरिवेटिव करने से यहाँ पर सारा दोनों वेरिएबल है, तो पार्शियल डेरिवेटिव में पहले हम क्या करेंगे, बी के पावर गामा को बाहर रखेंगे, पी को डिफ्रेंशिएट करेंगे, तो बी के पावर गामा इंटू डी पी प्लस, फिर जो है अब हम p को बाहर करेंगे, इसको इसको डिफ्रेंशिएट करेंगे, तो ये हो जाएगा कि पावर में है गामा, तो गामा बाहर आ जाएगा, है ना। तो गामा p इंटू भी के पावर गामा माइनस वन, जैसे x के पावर n का जो हम लोग डिफ्रेंशिएशन निकालते हैं वो होता है, इसका डिफ्रेंशिएशन निकालेंगे तो ये n इंटू एक्स के पावर n माइनस वन होती है। तो उसी का हम यहाँ फॉर्मूला यूज किए हैं। तो गामा पी भी के पावर गामा माइनस वन इंटू डी भी बराबर क्या होगा, जीरो। कांस्टेंट का डिफ्रेंशिएशन जीरो होती है। तो यहाँ से हम सॉल्व इस टर्म को हम लोग उस साइड ले जाएंगे, तो dp/dv का यहाँ रेशियो अगर हम लोग निकालते हैं, dp/dv बराबर आ जाएगा माइनस गामा टाइम्स p/v। तो हम लोग क्या देख रहे हैं कि dp/dv यही तो हमारा क्या है, स्लोप है। जैसे हम लोग एक्स वाई में ग्राफ खींचते हैं तो dy/dx को स्लोप कहा जाता है। सिमिलरली जो प्रेशर और वॉल्यूम का के बीच अगर हम डायग्राम को ड्रॉ कर रहे हैं तो dp/dv जो है ये स्लोप को बताएगा। तो हम लोग देख रहे हैं कि dp/dp डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है गामा के। तो अब गामा का वैल्यू जिसका ज्यादा होगा उसका स्लोप भी क्या होगा, ज्यादा होगा। तो गामा का जो ऑर्डर होता है, ये गामा सबसे बड़ा होता है, उससे छोटा जो इंडेक्स पॉलीट्रॉपिक का होता है n, और उससे भी छोटा होता है आइसोथर्मल, जिसमें इंडेक्स जो होता है वो वन। आइसोथर्मल के लिए हम लोग पीवी बराबर कांस्टेंट लिखते हैं, है ना। यानी कि यहाँ पर जो गामा है, गामा का मान क्या हो जाए, वन हो जाएगा, तो ये बन जाएगा आइसोथर्मल। तो गामा टर्म्स है एडियाबेटिक के लिए, एन जो है ये पॉलीट्रॉपिक के लिए, और वन जो है ये आइसोथर्मल के लिए। तो इसमें जो ऑर्डर होता है वो सबसे बड़ा होता है गामा, यानी एडियाबेटिक का इंडेक्स सबसे ज्यादा होता है, उससे कम होता है पॉलीट्रॉपिक का इंडेक्स, और फिर सबसे कम होता है आइसोथर्मल का इंडेक्स। तो यहाँ स्लोप क्या है, डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है गामा के। इसका मतलब हो गया कि आडियाबेटिक प्रोसेस का स्लोप सबसे ज्यादा होगा,
पॉलीट्रॉपिक का उससे कम होगा और आइसोथर्मल का सबसे कम होगा। तो यहाँ हम अलग अलग लाइन से दिखाए हैं। तो यहाँ 1 से 2 जो सबसे ज्यादा स्लोप है, ये हमारा कौन सा प्रोसेस है, एडियाबेटिक प्रोसेस है। 1 से 2 डैश है ना, इसका स्लोप इससे कम है, तो ये हो गया पॉलीट्रॉपिक प्रोसेस। और 1 से 2 डबल डैश ये सबसे मिनिमम स्लोप है इन तीनों में, तो ये हो गया किसका, आइसोथर्मल का। तो अब जो है यहाँ पर अलग अलग हमारा लाइन स्लोप आया है तीनों प्रोसेस के लिए। तो वर्क इनपुट जैसे होती है, वर्क इनपुट जो होता है WX का मान, ये हमारा होता है इंटीग्रेशन ऑफ 1 से लेके 2 माइनस VTP, है ना, यहाँ लिखा भी हुआ है। ये हम लोग का जनरल फॉर्मूला हो गया वर्क इनपुट के लिए। तो ये बेसिकली इंटीग्रेशन जो होती है ये एरिया को डिनोट करता है ना। इसका मतलब ये हो गया कि जिस डायग्राम का एरिया सबसे ज्यादा होगा उसका वर्क इनपुट जो है वो सबसे ज्यादा होगा, और जिस डायग्राम का एरिया सबसे कम होगा, मिनिमम होगा, उसका वर्क इनपुट भी मिनिमम होगा। तो हम देख रहे हैं कि सबसे ज्यादा जो एरिया है वो 1 2 का है ना। यहाँ 1 से 2 ये इतना एरिया को ये कवर करता है। फिर उससे कम जो है हमारा 1 से 2 डैश प्रोसेस का है, और सबसे कम एरिया जो है 1 से 2 डबल डैश प्रोसेस का है। तो यहाँ से साफ क्लियर है कि जो वर्क इनपुट आइडियाबेटिक प्रोसेस के लिए जो वैल्यू होगा वो सबसे ज्यादा होगा। फिर वर्क इनपुट पॉलीट्रॉपिक के लिए उससे कम होगा, आइडियाबेटिक से कम होगा। और वर्क इनपुट फॉर आइसोथर्मल प्रोसेस ये सबसे मिनिमम वर्क होगा। तो चूंकि ये एयर कंप्रेसर एक हमारा वर्क इनपुट डिवाइस है और हम डिजायर करते हैं कि हमारा डिवाइस कम से कम वर्क ले, तो जितना हमको कम वर्क देना पड़ेगा कंप्रेसर को, उतना ही वो ज्यादा इफिशिएंट डिवाइस होगा। तो इसका मतलब है कि अगर हम आइसोथर्मल प्रोसेस से अगर हम कंप्रेशन करें तो हमें सबसे मिनिमम वर्क देना पड़ेगा। ठीक है, तो इसीलिए यहाँ लिखा हुआ है कि फॉर द सेम प्रेशर रेशियो, अगर प्रेशर रेशियो 1 से 2, P1 से P2 तीनों प्रोसेस के लिए अगर सेम है प्रेशर रेशियो, तो आइसोथर्मल कंप्रेसर नीड द मिनिमम वर्क। तो आइसोथर्मल प्रोसेस से कंप्रेशन करने से सबसे कम वर्क देने का जरूरत होता है। वेयर एज आइडियाबेटिक कॉम्प्रेशन नीड्स द मैक्सिमम, जबकि आइडियाबेटिक कॉम्प्रेशन से हमें सबसे ज्यादा वर्क देना पड़ता है, मैक्सिमम वर्क देना पड़ता है। जबकि पॉलीट्रॉपिक जो है वो दोनों के बीच में होता है। तो वर्क इनपुट का जो ऑर्डर है ये है, आइडियाबेटिक सबसे ज्यादा, उससे कम पॉलीट्रॉपिक, और सबसे कम आइसोथर्मल। तो अब हमारा जो फोकस है कि हमको तो चाहिए कि अगर डिवाइस को इफिशिएंट बनाना है ना, तो हमें आइसोथर्मल प्रोसेस को फॉलो करना होगा। तो अब हम आइसोथर्मल प्रोसेस में देखते हैं कि होता क्या है। तो जैसे कि आइसोथर्मल प्रोसेस, हम लोग उस प्रोसेस को कहते हैं जिसमें टेम्परेचर कांस्टेंट होती है। तो टेम्परेचर अगर कांस्टेंट हो जाएगा तो जो हमारा डेल यू इंटरनल एनर्जी जो होती है, ये हमारा फंक्शन होता है किसका, सिर्फ और सिर्फ टेम्परेचर का। तो अगर टेम्परेचर कांस्टेंट होगा तो यानी कि डेल यू का वैल्यू क्या होगा, 0 होगा। तो डेल यू का वैल्यू 0 होगा तो फर्स्ट लॉ ऑफ थर्मोडायनेमिक्स से क्यू बराबर जो होता है वो डेल यू प्लस डब्लू, यानी कि जो हीट सप्लाई होती है वो बराबर होता है चेंज इन इंटरनल एनर्जी प्लस वर्क डन बाय द सिस्टम। तो ये इक्वेशन होता है, ये फर्स्ट लॉ ऑफ थर्मोडायनेमिक्स से हम लोग फाइंड करते हैं। तो अगर ये हमारा आइसोथर्मल प्रोसेस है तो इसकी वैल्यू क्या हो जाएगी, 0 हो जाएगी। इसका मतलब हो गया कि जो हीट सप्लाई है और ये वर्क इनपुट है ये दोनों बराबर हो जाएगा। यानी कि अगर आइसोथर्मल प्रोसेस से कंप्रेशन होगा
तो ये जो WX मतलब जितना भी हम उसमें वर्क इनपुट देंगे वो सब का सब जो है उसका इंटरनल एनर्जी, यानी यहाँ से Q माइनस डब्ल्यू जो है ये बराबर हो जाएगा U2 माइनस 1 बराबर हो जाएगा ये 0 के, क्योंकि Q बराबर क्या है W है, तो दोनों को सब्सट्रैक्ट करेंगे तो ये क्या होगा 0 हो जाएगा। तो इसका मतलब ये हो गया कि आइसोथर्मल कंप्रेसर प्रोसेस में इंक्रीज द इंटरनल एनर्जी ओनली, मतलब हो गया जो भी हम वर्क इनपुट देते हैं कंप्रेशन के लिए वो सब का सब कन्वर्ट हो जाता है किस में, इंटरनल एनर्जी में। और उस इंटरनल एनर्जी जो कि हीट के रूप में जनरेट होता है, और इस हीट को हम क्या करते हैं कि कोई जो भी गैस का हीट इंक्रीज होता है उसको हम लोग बाय कूलिंग, अब जैसे मान लेते हैं कि ये हमारा सिलेंडर है और यहाँ से हमारा पिस्टन कॉम्प्रेशन कर रहा है, तो ये कॉम्प्रेशन यहाँ पर गैस अगर कॉम्प्रेस होगा तो स्वाभाविक है कि अगर प्रेशर बढ़ेगा तो इसकी टेम्परेचर भी इंक्रीज होगा। तो अगर टेम्परेचर अगर इंक्रीज हो गया तो फिर ये आइसोथर्मल नहीं रहेगा, क्योंकि आइसोथर्मल प्रोसेस के लिए टेम्परेचर की वैल्यू कांस्टेंट होना चाहिए। और कंप्रेशन में तो अगर हीट अगर होगा गैस तो इसकी टेम्परेचर राइज करेगा। तो अब हमको फाइंड करना है आइसोथर्मल, तो हम क्या करते हैं इस सिलेंडर को के बाहर जो है यहाँ से एक कूलिंग मीडियम लगा देते हैं, मतलब कोई वाटर का सप्लाई दे देते हैं कूल्ड वाटर का, कि वो क्या करता है कि जितना इसमें हीट जनरेट हो रहा है कंप्रेशन से उतना हीट को अगर ये कैरी कर ले, ये कूलिंग वाटर जो है या कूलर जो सिस्टम लगाए हुए हैं वो जितना इसमें हीट एनर्जी का राइज हो रहा है उतना हीट एनर्जी को ये एब्जॉर्ब कर ले, तो फिर क्या होगा अंदर की टेम्परेचर कांस्टेंट रह जाएगा। तो इस तरह से हमारा प्रोसेस क्या होगा आइसोथर्मल रह जाएगा। तब क्या होगा सिलेंडर के अंदर टेम्परेचर राइज नहीं करेगा लेकिन प्रेशर सिर्फ प्रेशर राइज करेगा, टेम्परेचर राइज नहीं करेगा। टेम्परेचर जो पहले था वही रह गया अभी भी, क्योंकि इसमें जितना ये हीट को जितना वर्क इनपुट, क्योंकि इसमें टोटल वर्क इनपुट हमारा क्यू में कन्वर्ट हो जाता है और ये क्यू जितना जनरेट होगा उतना ही क्यू अगर ये कूलिंग मीडियम जो लगाए हुए हैं वो एब्जॉर्ब कर लिया तो अंदर की टेम्परेचर क्या रह जाएगी कांस्टेंट रह जाएगी। तो लेकिन ये मतलब एक डिफिकल्ट काम है, क्योंकि आइसोथर्मल से कंप्रेशन करना एक बहुत ही डिफिकल्ट वर्क है और एक तरह से हम कहें तो ये एक इम्पॉसिबल है, क्योंकि 100% ऐसा नहीं होगा कि हम जितना ही हीट जनरेट होगा जितना ही इसकी इंटरनल एनर्जी चेंज होगी, या हम कहें तो गैस का जितना इंटरनल एनर्जी बढ़ेगा उतना ही को ये उतना ही अमाउंट में ये उसमें से रिड्यूस कर दे, ये इम्पॉसिबल है। तो इसीलिए जनरली आइसोथर्मल प्रोसेस को कंसीडर किया जाता है एज ए आइडियल प्रोसेस, ये एक आइडियल के रूप में है। आइसोथर्मल में हम वर्क इनपुट जो होगा वो सबसे मिनिमम होगा, बट आइसोथर्मल को गेन करना इम्पॉसिबल है ना। तो यहाँ पर क्या होगा, जैसे कि हम लोग इससे पहले पढ़ते थे कि कार्नोट साइकिल होता है जिसका इफिशियंसी मैक्सिमम होती है ना। तो कार्नोट साइकिल एक इफिशियंसी है कि मैक्सिमम है, बट कार्नोट साइकिल पे कोई इंजन को हम रन करवा दें ये संभव नहीं है। तो हम क्या करते हैं उस साइकिल को एज ए एक आइडियल आदर्श के रूप में हम मान लेते हैं, और बाकी जो प्रैक्टिकल साइकिल है हम उसको उस आइडियल के इक्विवेलेंट बराबर तो नहीं लेकिन उसके नजदीक तक हम प्राप्त करना चाहते हैं। तो सेम केस यहाँ भी है, आइसोथर्मल को हम एज ए आइडियल प्रोसेस मानते हैं क्योंकि वर्क इनपुट इसमें सबसे मिनिमम होता है, बट आइसोथर्मल को मतलब प्रैक्टिकली जो है ये अचीव नहीं किया जा सकता है, लेकिन हम ये अटेम्प्ट करते हैं कि हमारा जो भी रियल प्रोसेस है वो ऑलमोस्ट आइसोथर्मल के करीब हो जाए। तो इससे भी क्या होगा वर्क की हमारा सेविंग होगी, है ना। तो हम ये मतलब हमारा जो अटेम्प्ट होती है वो आइसोथर्मल अप्रोच करने का होता है। तो अब यहाँ से हम लोग निकालते हैं इफिशियंसी कि आइसोथर्मल इफिशियंसी क्या होता है।
तो चूंकि ये एक वर्क इनपुट डिवाइस है, तो वर्क इनपुट डिवाइस में होगा क्या कि अगर हमारा डिवाइस सब चीज स्मूथ है, ठीक है, तो जो हमारा एक्चुअल वर्क होगा वो बराबर हो जाएगा उसके आइडियल वर्क के, है ना। अगर हमारा डिवाइस में कुछ भी लॉसेज है तो एक्चुअल वर्क यहाँ हमेशा इंक्रीज हो जाएगा आइडियल वर्क से, ठीक है। जो वर्क देने वाला डिवाइस होता है उसमें उल्टा होता है, वर्क देने वाला डिवाइस में एक्चुअल वर्क हमें कम मिलता है आइडियल से, लेकिन जो वर्क इनपुट डिवाइस है उसमें हमारा एक्चुअल वर्क इनपुट जो होता है वो हमेशा ही ज्यादा होता है आइडियल वर्क इनपुट से, है ना। तो यहाँ जो आइसोथर्मल इफिशियंसी की फॉर्मूला हो जाएगा कि आइसोथर्मल वर्क डन जो एक मिनिमम वर्क डन है ना, आइडियल वर्क डन है, अब बाय एक्चुअल वर्क डन हो जाएगा। तो ये रेशियो कहलाती है आइसोथर्मल इफिशियंसी, है ना। तो अगर हायर द आइसोथर्मल इफिशियंसी, अगर इसकी वैल्यू हाई होती है तो इसका मतलब क्या हो गया कि एक्चुअल कंप्रेशन अप्रोचेस द आइडियल आइसोथर्मल कंप्रेशन, मतलब एक्चुअल जो है वो लगभग आइसोथर्मल के बराबर है ना। यानी वन तो नहीं होगा, 100% तो नहीं होगा, मतलब 90% मान लेते हैं कि अगर थर्मल आइसोथर्मल इफिशियंसी है, इसका मतलब है कि एक्चुअल वर्क डन जो है वो लगभग आइसोथर्मल वर्क डन के 90% तक अचीव कर लिया है ना। सिमिलरली हम आइडियाबेटिक इफिशियंसी अगर हम लोग निकालते हैं तो यहाँ पर आइडियाबेटिक वर्क डन लेंगे, अब बाय एक्चुअल वर्क डन हो गया, है ना। उसी तरह पॉलीट्रॉपिक इफिशियंसी के लिए पॉलीट्रॉपिक वर्क डन बाय एक्चुअल वर्क डन। तो ये हो गया डिफरेंट इफिशियंसी अलग अलग प्रोसेस का, ठीक है। अब हम लोग आते हैं कि इक्वेशन ऑफ वर्क विथ क्लियरेंस वॉल्यूम। इससे पहले जो हम लोग वर्क इनपुट की फॉर्मूला डिराइव किए थे डिफरेंट प्रोसेस यानी आइडियाबेटिक पॉलीट्रॉपिक और आइसोथर्मल के लिए, उसमें क्लियरेंस वॉल्यूम को हम लोग जीरो कर दिए थे, क्लियरेंस वॉल्यूम को कंसीडर नहीं किए थे। लेकिन क्लियरेंस वॉल्यूम को जीरो कर देना किसी भी कंप्रेसर में ये संभव नहीं है। इसका मतलब ये हुआ कि अगर रेसिप्रोकेटिंग कंप्रेसर है, अगर वो वर्क कर रहा है तो उसका कुछ ना कुछ हमें क्लियरेंस वॉल्यूम रखना ही पड़ता है ना। तो यहाँ पर ये डायग्राम है जो हमें दिखा रहा है क्लियरेंस वॉल्यूम का, कि जैसे यहाँ से P1 प्रेशर पर जो सक्शन स्ट्रोक है उसमें एयर का सक्शन होती है, फिर यहाँ से 1 से 2 जो है वो कॉम्प्रेशन प्रोसेस होती है ना। और उसी 2 प्रोसेस पर वो हमारा क्या होता है, डिलीवर होता है, हाई प्रेशर पर एयर डिलीवर हो गया तो सिलेंडर का के अंदर जो भी हमारा एयर था वो सब क्या हो गया, जैसे ही आउटलेट वाल्व खुला तो वो सारा वॉल्यूम ऑफ जो एयर है वो हाई प्रेशर पर क्या हो गया, डिलीवर हो गया। लेकिन जो सिलेंडर में क्लियरेंस वॉल्यूम है, क्योंकि पिस्टन तो अधिक से अधिक अपनी टॉप डेड सेंटर तक ही आएगा, तो अब जो स्पेस है, मान लेते हैं ये सिलेंडर है, पिस्टन हमारा यहीं तक आएगा, ये टीडीसी है, ठीक है, तो यहीं तक आएगा। तो अब ये जो स्पेस बच गया यही हमारा क्लियरेंस वॉल्यूम है, तो इसमें तो एयर रह ही जाएगा, ये वो भी कैसे, हाई प्रेशर पर एयर रह जाए, क्योंकि ये पिस्टन जब यहाँ ऊपर आ रहा था तो ये एयर को कंप्रेस किया, तो यहाँ डिलीवरी वाल्व खुला तो ये कंप्रेस्ड एयर जो है वो यहाँ से निकल गया। लेकिन पिस्टन अब यहाँ से आगे नहीं जाएगा, तो इसका मतलब ये स्पेस का जो एयर है ना, वो हाई प्रेशर पे ही क्या हो जाएगा, रह जाएगा, क्योंकि जब तक वाल्व खुलेगा तब तक तो ये निकलेगा, लेकिन जैसे ही ये वाल्व बंद हुआ तो फिर ये स्पेस में जो एयर है वो इसी P2 प्रेशर पर क्या होगा, रह जाएगा। तो अब फिर क्या होगा कि अगला स्ट्रोक में जब पिस्टन फिर हमारा डाउनवर्ड की तरफ आएगा तो यहाँ पर स्पेस क्रिएट करेगा, तो स्पेस क्रिएट करेगा तो पहले यहाँ जो प्रेशर P2 है
वो पहले ये फॉल होगा P1 तक, ठीक है। तो पिस्टन का मान लेते हैं कि पिस्टन यहाँ से यहाँ तक आ गया, तब तक जो है तो बाहर से कोई एयर नहीं आया, क्योंकि अंदर का ही एयर का इतना प्रेशर है कि पहले वो प्रेशर घटेगा, है ना। तो P2 से P1 प्रेशर जो है पहले फॉल करेगा, और जब सिलेंडर के अंदर का प्रेशर जब हमारा एटमॉस्फेयर से कम होने लगेगा, तब जा करके एयर का यहाँ से इनलेट होगा, है ना। तो कहने का मतलब है कि पिस्टन का जो कुछ डिस्प्लेसमेंट है वो इस क्लियरेंस वॉल्यूम में जो मौजूद एयर है उसके प्रेशर को कम करने में ही, है ना। कहने का मतलब ये गैस जो है, ये एयर जो है वो एक्सपेंड करता है पहले। तो 3 से 4 जो है ये एक्सपेंड किया, तो एक्सपेंड किया तो इसका जो मतलब पिस्टन का जो डिस्प्लेसमेंट है, जो इतना दूर का डिस्प्लेसमेंट है, वो इस गैस के एक्सपेंशन में ही खर्च हो गया। कहने का मतलब है कि फ्रेश एयर अभी तक सिलेंडर में नहीं आया, पिस्टन यहाँ आ चुका है लेकिन फ्रेश एयर जो है अभी एटमॉस्फेयर से नहीं आया है। लेकिन जब यहाँ पर प्रेशर अब यहाँ पर इस P1 के बराबर हो गया, अब पिस्टन यहाँ से नीचे आएगा, तो अब यहाँ से ये वैक्यूम क्रिएट करेगा और तब जा करके एयर यहाँ से आकर के फील होगा। तो इसका मतलब ये है कि क्लियरेंस वॉल्यूम जो यहाँ पर दिखा रहे हैं हम V3 से, ये V3 क्लियरेंस वॉल्यूम है। तो V3 पिस्टन यहीं से चलना शुरू हो गया और मान लेते यहाँ तक आएगा, तो ये हो गया डिस्प्लेसमेंट वॉल्यूम। तो V1 माइनस V3 को जो कहते हैं स्वेप्ट वॉल्यूम, यानी कि TDC से BDC तक पिस्टन मूव करती है, तो जो वॉल्यूम क्रिएट करता है ये उसका स्वेप्ट वॉल्यूम होता है। तो ये स्वेप्ट वॉल्यूम है कहाँ से कहाँ तक, V1 से V3 तक। बट एक्चुअल में जो सक्शन हमारा स्टार्ट हुआ वो हमारा यहाँ से स्टार्ट हुआ, क्योंकि इतना वॉल्यूम पिस्टन का जो है, पिस्टन इतना जो डिस्प्लेस किया, इतना वॉल्यूम क्रिएट किया, वो इस क्लियरेंस वॉल्यूम के एयर को एक्सपेंशन करने में ही उसका डिस्प्लेसमेंट खत्म हो गया, और उसके बाद यहाँ से वो सक्शन करना शुरू किया, और तब जा करके जब तक ये BDC पर आया यहाँ पर, तो इतना वॉल्यूम में ही वो बाहरी एयर यानी एटमॉस्फेरिक एयर को फील कर पाया, ठीक है। तो इस कहने का मतलब है कि क्लियरेंस वॉल्यूम रहने की वजह से उसको फील करना चाहिए था, यहीं से V1 से V3 तक फील करना चाहिए था एटमॉस्फेरिक एयर को, लेकिन क्लियरेंस वॉल्यूम के चलते वो मात्र V1 से V4 तक ही वो फील कर पाया। तो इसीलिए V1 माइनस V4 को कहते हैं इफेक्टिव स्वेप्ट वॉल्यूम। तो ये प्रोसेस जैसे 1 से 2 तो कंप्रेशन प्रोसेस है, और 3 से 4 जो हो गया ये एक एक्सपेंशन प्रोसेस है। तो याद रखेंगे कंप्रेशन प्रोसेस में हमें वर्क देना पड़ता है, यानी कि सिस्टम पर वर्क करना पड़ता है ऑन द सिस्टम। और 3 से 4 जो एक्सपेंशन वर्क है, इसमें ये गैस जो है खुद पिस्टन को पुश कर रहा है नीचे की ओर। तो कहने का मतलब है कि ये सिस्टम द्वारा वर्क होता है। तो एक्सपेंशन एक पॉजिटिव वर्क है, ठीक है, और कंप्रेशन एक निगेटिव वर्क है। तो अब जो यहाँ पर हमारा वर्क इनपुट का जो इक्वेशन हो जाएगा, जैसे हम कहते हैं कि अज्यूमिंग दैट पॉलीट्रॉपिक इंडेक्स इज सेम फॉर बोथ कंप्रेशन एंड क्लियरेंस एक्सपेंशन। अगर हम ये एज्यूम कर लें कि 1 से 2 प्रोसेस ये और ये दोनों प्रोसेस का जो इंडेक्स है PV के पावर n बराबर कांस्टेंट, ये इंडेक्स जो है वो अगर दोनों प्रोसेस का सेम है, तो फिर अब हमारा जो वर्क इनपुट का इक्वेशन हो जाएगा। तो जैसे कि 1 से 2 जो कंप्रेशन होता है, यहाँ से यहाँ तक कंप्रेशन होता है, इसका तो हम पहले निकाल चुके हैं फॉर्मूला। तो वो फॉर्मूला कितना हो जाएगा, n बाई n माइनस 1 P1 V1 इंटू P2 बाई P1 के पावर n माइनस 1 बाई n माइनस 1। ये तो कंप्रेशन का हो गया। लेकिन यहाँ पर 3 से 4 क्या है, एक्सपेंशन प्रोसेस है, ये एक्सपेंड हो रहा है ना।
तो एक्सपेंड हो रहा है तो ये पॉजिटिव वर्क दे रहा है, तो पॉजिटिव, ये निगेटिव वर्क है और ये पॉजिटिव वर्क है, तो दोनों क्या होगा, नेट वर्क इनपुट जो होगा वो इतना वैल्यू जो है वो घट जाएगा, है ना। पहले हमको टोटल वर्क देना पड़ता था, अब ये वर्क जो है बाय द सिस्टम हो रहा है, तो यानी ये पॉजिटिव वर्क है, तो इतना वैल्यू का क्या होगा, घट जाएगा। तो 3 से 4 एक्सपेंशन प्रोसेस है, तो इतना वैल्यू को हम घटा देंगे, तो यहाँ लिख देंगे n/n-1 P4V4 इंटू P3/P4 के पावर n-1/n -1। तो ये हो गया इतना, ये एक्सपेंशन वर्क हो गया और ये हमारा कॉम्प्रेशन वर्क हो गया। तो नेट वर्क इनपुट जो हो जाएगा वो कॉम्प्रेशन वर्क में से एक्सपेंशन वर्क को घटा देंगे। तो यहाँ पर प्रेशर रेशियो सेम है, P1 P4 बराबर है, P2 P3 बराबर है, क्योंकि सेम प्रेशर लाइन पे है और ये P1 और 4 भी सेम प्रेशर लाइन पे है। तो यहाँ से अब P3 को P2 के बराबर कर देंगे और P4 को P1 के बराबर कर देंगे। तो यहाँ से इक्वेशन क्या बन जाएगा कि n/n-1 दोनों में है, इसमें भी है इसमें भी है, कॉमन ले लेंगे। फिर P1 और यहाँ पर P4 P1 के बराबर है, तो ये भी कॉमन आ जाएगा P1। फिर यहाँ पर घट जाएगा V1 माइनस V4, तो इसको V1 माइनस V4 लिख देंगे और इंटू यहाँ P3 P2 के बराबर है और P4 P1 के बराबर है, तो दोनों में ये टर्म कॉमन हो जाएगा। तो P2 बाय, और यहाँ पर P1 होगा, यहाँ पर P1 लिखेंगे, P2/P1 के पावर n-1/n-1, है ना। तो यहाँ पर V1 माइनस V4 को क्या कहते हैं, इफेक्टिव, ये इफेक्टिव स्वेप्ट वॉल्यूम, ठीक है, या फिर इसको हम लोग कहते हैं FAD मतलब होता है फ्री एयर डिलीवर, तो यही वॉल्यूम जो है वो कहलाता है FAD, फ्री एयर डिलीवर। तो यहाँ पर n/n-1 P1 इंटू, अब जैसे है कि सिंबल फॉर्म में तो याद रहेगा नहीं, तो इसको हम लोग ऐसे लिख देंगे इफेक्टिव स्वेप्ट वॉल्यूम, क्योंकि हो सकता है हम यहाँ पर 1 और 4 माने हैं, तुम लोग यहाँ पर हो सकता है कोई V2 मान ले, V3 मान ले, तो सिंबॉलिक रूप में याद ना रख के हम लोग यहाँ याद रखेंगे n/n-1 P1 इंटू इफेक्टिव स्वेप्ट वॉल्यूम इंटू P2/P1 के पावर n-1/n-1। तो ये जो है हमारा WX यानी वर्क इनपुट जो का फॉर्मूला हो गया, जब हम क्लियरेंस वॉल्यूम को कंसीडर करते हैं तब, है ना। और वो जो इससे पहले निकाले थे वो विदाउट क्लियरेंस वॉल्यूम का फॉर्मूला था वर्क इनपुट का। तो इस तरह से हम लोग क्लियरेंस वॉल्यूम का को कंसीडर करके और ये हमारा वर्क इनपुट प्रोसेस का फॉर्मूला को हम लोग डिराइव कर दिए। आई थिंक ये डेरिवेशन आ गया होगा सबको समझ में, है ना। थैंक यू।